पोस्तकर तो आपण मैंने ढेर सारा रेसिपी खाई आसतु आज पोस्तकर आम दुईटा रेसिपी बनवा खायापी दुईटा बहुत टेस्ट लगे। नमस्कार कुक विथ गायत्री चैनल को आपण मानक अनेक अनेक स्वागत। तो चलतु आज प्रस्तुत करवा जह्नी पोस्त आउ पोस्त बरा रेसिपी। पोस्त बरा रेसिपीटा पखाल सांगरे बहुत बढ़िया लगी था। आउ किछि भी दरकार पड़ेनी खाली पोस्त बरारे पखाल पंसे खाई। तो चलतु डेरी करी रेसिपी को स्टार्ट करिया। रेसिपी को फुल वाच करंतु भल लगे गोटे लाइक आउ शेयर करंतु। चैनल नुआ थे सब्सक्राइब करनी। तो चलतु रेसिपी स्टार्ट करना। तो ये जह्नी पोस्त बनवाई मुझे जह्नी को बर्तमान काटी नेबी। तो देखो ये मुझे जह्नी को रखी नहीं। तो ये देखो जह्नी को यही भाव मुझे काटिकी धोईकी रखी। ये गोटे आलू को रखी। आलूटा बिल्कुल ऑप्शनल, आपन चाहे स्किप करेंगे। तो ये देखो मुझे किसी पोस्त को रखी। आईटी गोटे रसुण को छड़ाई रखी। ये गोटे इंच अदा को काटिकी रखी। दुईटा कंचा लंका को रखी। या बाटी नेबी। तो ये देखो 3टा पियाज को यही भाव मुझे काटिकी रखी। तो ये गोटे कड़ई को बसई नेली। से बर्तमान गरम हो गलानी। एबे से आम 3 ରୁ 4 चामच तेल को पकई नवा। तेल को पकईला पर से हाफ चामच सोरिष, हाफ चामच जीरा को पकई नेली। जीरा सोरिष भल भाव फुटिया छाड़देवा। तो ये जीरा सोरिष भल भाव फुटी गलानी। एबे आम से पियाज को पकई नवा। पियाज को पकईकी 1 ରୁ 2 मिनिट पर्यंत मीडियम फ्लेम रे फ्राए करना भल भाव। तो ये देखो हल्का फ्राए हो आसला। अल्प किसी समय ताको फ्राए करना। ताको एमती मझे मझे टे गोले नौथिबा ना पड़ीज पियाज। पियाज को सब मीडियम फ्लेम रे फ्राए कले बहुत बढ़िया भाव में फ्राए होता है। हाई फ्लेम रे पड़ी जीवार चांसेस बहुत है। तो ये पियाज भल भाव में फ्राए होला परे आमे काटिकी रखिथिबा जह्नी आलू को पकई नबा। तो ये सब जह्नी आलू को प्रथमे पकई नबा। तो ये सब जह्नी आलू को पकईला परे भल भाव में मिक्स करि नबा। तो ये मुझे भल भाव में मिक्स कर नौची। तो ये भल भाव में मिक्स करके 1 ରୁ 2 मिनिट पर्यंत मीडियम फ्लेम रे फ्राए होगा छाड़देबा। तो ये 1 ରୁ 2 मिनिट पर्यंत फ्राए होगा मुझे छाड़ दूसरी। तो ये देखो 2 मिनिट पर मुझे भल भाव में आउ थे मिक्स कर नौची। तो देखो जह्नी रू केते पानी बाहरी गलानी। तो ये भल भाव में मिक्स कर नबा। तो ये मिक्स कलापर एबे आमे से पकई नबा सब गुंड मसला को। तो ये प्रथमे मु लंका गुंड हाफ चामच पकई नेली। तो ये लंका गुंड पकईला पर ये हाफ चामच हलदी गुंड को पकई नेली। जेहेतु मुझे कंचा लंका बाटी से हाफ चामच पकईली। जदि आपड़ जी राग खाती से लंका गुंड ही पकईबे। तो ये हाफ चामच लुण को पकई नेली। पकईकी भल भाव में मिक्स कर नौची। तापर ये पोस्त बटा को दे दउची। तो ये पोस्त बटा को देला पर पुणी भल भाव में मिक्स कर नबा। आउ ये 4 ରୁ 5 मिनिट पर्यंत लो फ्लेम रे छाड़देवा सिझापी जह्नी आलू को। मझिरे मझिरे टिके एमती गोलई नौथिबे। तो ये देखो जह्नी पोस्त आमर बिल्कुल रेडी हो गला। बहुत बढ़िया बास्ना आसला। खायापी बहुत टेस्ट लगे। तो जदि चाहिए आप ग्रेवी भी रखिपारे। तो देखो ये गरमा गरम जह्नी पोस्ता बिल्कुल भी रेडी हो। आलू देखो ये बिल्कुल भी सीझी जाइए। तो बहुत बढ़िया बास्ना आछि। खायापी बहुत टेस्ट लगे। तो ये आम गैस को बंद करना। से हाफ चामच गरम मसला को पकई नबा। तो ये हाफ चामच गरम मसला को पकईकी भल भाव में मिक्स कर नौची। आउ कवर करके किसी समय छाड़देवा। तापर खायापी बाड़ीबा। तो ये देखो गरमा गरम जह्नी पोस्त बिल्कुल रेडी हो जाइए। तो ये आम गोटे प्लेट को बाहर करना। तो देखो केते बढ़िया देखा खायापी बहुत टेस्ट लगे। आपको आप गरम भात पखाल भात सब सांगे खाईपारे। तो ये देखो आम पोस्त बरा बनवाई ये हाफ चामच लुण, हाफ चामच धनिया पाउडर, हाफ चामच लंका गुंड, हाफ चामच हल्दी गुंड, आउ किछि पोस्त बटा, आउ ये 1.5 चामच मुझे पकई नेली कॉर्नफ्लोर को। आउ सब को भल भाव में पूरा मिक्स करनबा। ये तो सबको भल भाव में मिक्स कर नहीं। तो देखो ये भाव भल भाव में मिक्स करने। तो या आम साइड करना। तो चलो नेक्स्ट प्रोसेस को जी। ये गोटे पलम को बसई नहीं से गरम है। से 1 चामच तेल को पकई नेली। तेल को पकईकी पोस्त बरा को देदेबा। तो ये आम जो पोस्त रखी रेडी करके देदेली। बरा टाइप छोट छोट करके देदेबे। तो ये सबको देकी मीडियम फ्लेम रे 1 मिनिट पर्यंत छाड़देबे। तो ये देखो सब पोस्त बरा गुड़ को देदेली। 1 मिनिट पर एमती पलटई ने। तो देखो केते बढ़िया देखा। यहाँ पखाल सांगे खायापी बहुत टेस्ट लगी था। थे घरे निहाती ट्राए करंतु। तो ये से सबको भल भाव में पलटई नबा। हल्का हल्का से पलटेबे ना भांगी जीवार चांसेस बहुत है। तो ये मुझे आउ हाफ चामच तेल को देदेली।
तो तेल को देकी भल भाव पुणी आउ थे पलटै नवा। तो देखो ये आमर गरमा गरम पोस्त बरा भी बिल्कुल रेडी हो जाइए। पोस्तकर दुईटा रेसिपी केमती लगे कमेंट मध्यम जनइबे। आ जदि भल लगी गोटे लाइक आ शेयर करेंगे। चैनल नुआ थे तो प्लीज सब्सक्राइब करने। तो ये गरमा गरम जन्नी पोस्त आ पोस्त बरा दुईटा आग तो पूरा रेडी हो मुझे जाऊँगी एंजॉय करी। आपण घरे बनातु आउ एंजॉय करूँ। आपण अनुभूति मो सहित शेयर करूँ।